तो हेलो दोस्तों, मेरा हो रहा है जुकाम। तो मैं घर पे बना रहा हूँ एक देसी दवाई। ये मिर्च है, काली मिर्च, और ये है गुड़। ये है काली मिर्च, 10-12 मिर्च मैं इसको इसमें कूट रहा हूँ। ये बिल्कुल बुरादा कर लिया है मैंने। मैं इसको इस प्लेट में रखता हूँ। ये मैंने इसमें रख लिया है, जो कि अब इसका एक पिंडा बनाना पड़ेगा। गुड़ मैंने पूरा फोड़ लिया है। जो ये मिर्च मैंने पीसी थी, काली मिर्च, मैं इसको इसमें मिक्स कर रहा हूँ। ये पूरा मिक्स कर लिया है मैंने। अब मैं इसका लड्डू बनाता हूँ। ये लड्डू बिल्कुल बन के कंप्लीट है। इस